So what's up YouTube family, we are back with another video. So do like, share and subscribe our video if you like the video. Sorry guys, इस बार हम वीडियो के लिए बहुत ही ज़्यादा लेट हो गए, तो इस बार मेरे को बचाने आ रहे हैं मेरे भाई सचिन। तो हेलो गाइस, आज हम आपके सामने लेके आए हैं एक बहुत ही अलग सा प्रैंक है। हमने स्नीजिंग की है, तो हमारी स्नीजिंग से जो है वो लोग डरे भी है, कुछ लोग हंसे भी है। तो आओ बस वीडियो में देखते हैं, और अगर आपको पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और जाके सब्सक्राइब बटन दबाइए और बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। चट देनी मार देली खींच हंस देले ही हंस देले ही हंस देले रिंकिया के पापा ही हंस देले रिंकिया के पापा ही हंस देले रिंकिया के पापा ही हंस देले रिंकिया के पापा। थोड़ा मुस्कुरा हंसते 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 दूसरा तो बस का झटका है जोरों से लगा शादी बन गई उम्र कैद की सजा। कितने मासूम थे, क्या से क्या हो गए देखते देखते। Yeah, baby. Ah, baby. Yeah, baby. नीचे वाले में झूले वाले सब हैं, एक बार लेके आ जाओ। ओए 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 ओए
तो पागल। होप यू गाइज एंजॉय द वीडियो। तो डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आवर वीडियो अगर आपको पसंद आए तो। और हाँ गाइज, इस बार हमारी वीडियो का बैकग्राउंड म्यूजिक किया है शिवा भाई ने। चेक करिए उनकी इंस्टाग्राम आईडी, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओवर एंड आउट।